स्टोरी था बर्फ का तूफान और पेंगुइन। एक सर्द और बर्फीली शाम दौर शुमाल में एक छोटे से जज़ीरे पर पेंगुइंस का एक गिरोह रहता था उन पेंगुइंस की जिंदगी खुशगवार थी क्योंकि वो हमेशा बर्फ से ढके हुए इलाके में रहते थे जहां उनके पास खाने के लिए मछलियां और खेलने के लिए बर्फ की गुलशरज़ थीं लेकिन एक दिन एक बहुत बड़ा बर्फ का तूफान आया जिसने पूरे जजीरे को अपने लपेट में ले लिया तूफ़ान की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि आसमान का रंग बदल गया और बर्फ की तेज़ हवाएं जज़ीरे को हर तरफ़ से घेरने लगें ज़मीन बर्फ़ से ढक गई और पेंग्वइंस की मामूल की ज़िंदगी में खलल पड़ गया पेंगोइंस खौफ के मारे एक दूसरे के करीब आ गए लेकिन एक पेंग्विंग जिसका नाम चांद था इसने फ़ैसला किया कि वो इस तूफान का मुकाबला करेगा चाँद जानता था कि अगर वो इस तूफ़ान का हल निकाल सका तो न सिर्फ़ वो बल्कि पूरा गिरोह मुश्किल का सामना करेगा चांद ने अपने दोस्तों को बताया हमें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए हमें बर्फ का तूफान बर्दाश्त करने के लिए एक महफूज जगह तलाश करनी होगी ताका हम जिंदा रह सकें चांद ने अपने छोटे प्रों को खोला और तूफान की शिद्दत के बावजूद बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ों की तरफ बढ़ने लगा इसका मकसद था कि वो उन बुलंद पहाड़ों में छप तूफान से बच सके चांद की रहनुमाई करते हुए बाकी पेंगोइंस भी इसके पीछे चल पड़े ये एक बहुत मुश्किल सफर था क्योंकि बर्फ की हवाएं इतनी तेज और सर्द थीं कि उन्हें सांस लेना भी मुश्किल हो रहा था लेकिन चांद ने हिम्मत न हारी और अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक बुलंद पहाड़ तक पहुंचने में कामयाब हो गया जब वो पहाड़ की चोटी तक पहुंचे तो उन्होंने देखा कि बर्फ का तूफान आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा पहाड़ की बुलंद सतह पर पना लेने के बाद चांद और उसके दोस्तों ने सुकून का सांस लिया चांद ने कहा देखा अगर हमने हिम्मत ना हारी होती तो हम आज यहाँ ना पहुंच पाते हमें हमेशा अपने हौसले को बुलंद रखना चाहिए चाहे हालात जैसे भी हों पेंगुइंस ने चांद की बातों पर गौर किया और वो सब उसकी बहादुरी से बहुत मुतासिर हुए तूफान के बाद जज़ीरा दोबारा पुरसकून हो गया और जिंदगी मामूल पर आ गई चांद और उसके दोस्तों ने सीखा कि जब भी जिंदगी में मुश्किलात आई हिम्मत और इतिहाद से उनका मुकाबला किया जा सकता है और यूं पेंगुइन्स ने बर्फ के तूफान का सामना करके साबित किया कि मुश्किलात में भी हौसला और इरादा कामयाबी की कुंजी है